तो दोस्तों आपके सामने एक छोटा सा हैक लेके आ रहा हूँ मैं, जिससे आप काफ़ी परेशान होंगे अर्टिगा में जो नॉइज़ आती है पीछे से टेपर स्पीड ब्रेकर को जंप करने के बाद में। तो उसके लिए एक छोटा सा हैक है दोस्तों, तो बने रहिए मेरे साथ। तो ये रहा वो हैक दोस्तों जो मैंने ट्राई किया है मेरी गाड़ी में, और जिससे मुझे फ़ायदा हुआ है। नॉइज़ भी आ रही नहीं रही है, और ये देखिए पूरा फिक्स हो चुका है ये यहाँ से भी और यहाँ से भी। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, इसमें इंस्टॉलेशन भी इसका मैंने बताया है कि इसको कैसे इंस्टॉल करना है, कितना पैसा लगा, ये सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। और इसको लॉक करना भी आसान है, और इसको आप काफ़ी अच्छी तरीके से अपनी गाड़ी की पीछे जो नॉइज़ आती है स्पीड ब्रेकर वगैरह जंप करने पे वो इसको फिक्स कर सकते हैं। दोस्तों तो बनेंगे हमारे साथ में, हम आपको इसको जल्दी फिट करके बताते हैं। देखते हैं हमारे टूल दोस्तों, एक स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी, और ये आपको बता दिए मैजिक स्क्रू बोलते हैं इसको। तो इससे आपके बॉडी इसका जो प्लास्टिक है ये भी ख़राब नहीं होगा, फटने वटने का डर नहीं रहेगा। तो ये आसानी से आपको कहीं भी हार्डवेयर पे या किसी भी मिल जाएगा आपको ये शॉप पे। और ये 2 चटनियाँ मिलती है 10 रुपये की, तो स्टील वाली है तो अच्छी भी लगेगी। और इसे यहाँ पे इस टाइप से हम लगाएंगे, कुछ इस टाइप से बना के, और इसमें ये हैंडल जो लॉक है ये यहाँ लग जाएगा। इसको ऐसे लगाना है ताकि ये जो है ना इसमें टाइट बैठे, ढीला बैठेगा ना तो ये फिर निकल जाएगा। इसको थोड़ा सा हमको ऐसे लगाना है कि इसमें ये थोड़ा टाइट बैठे, जिससे क्या होगा ये नॉइज़ नहीं करेगा दोस्तों, है ना। तो आपको मैं इसको पूरा कंप्लीट करके बताता हूँ, आप बने रहिए। मैजिक स्क्रू दोस्तों आसानी से इसमें बैठ जाता है, आपको ज़्यादा मेहनत नहीं लगानी पड़ेगी। जैसे कि आप देख पा रहे हैं बैठ चुका है ये देखिए, इसको आसानी से आप इसमें कर सकते हैं, कोई ज़्यादा फोर्स लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये लगा दिया है, बहुत ईजी है दोस्तों। ये जो स्क्रू रहता है मैजिक वाला, ब्लैक वाला दिखा रहा हूँ आपको, ये वाला आपको कहीं भी हार्डवेयर पे मिल जाएगा। ये इजी से इंस्टॉल हो जाता है, आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगी। अब इसको एक को लगा के आपको इसको सेट करना है कि ये सही से इसमें अच्छे से लॉक हो रहा है। यहाँ थोड़ा सा टाइट लॉक होना चाहिए ताकि ये फिर ओपन ना हो जी से, मतलब जब टच के में खुले तभी। तो इसको थोड़ा सा सेट करना पड़ेगा हमको। बन गया दोस्तों, तो ये बन गया दोस्तों हमारा डॉर्स, और इसमें हमारी कोई भी अच्छी कोई सामान रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ से तो ये ओपन होगा नहीं क्योंकि 2 लॉक रहते हैं, और यहाँ से भी ये ओपन होने वाला नहीं है। थोड़ा सा जो आपको नॉइज़ हो रहा है इसको मैं थोड़ा सा इसको दबा दूँगा यहाँ से, तो ये फिर अब देखिए हिलने वाला नहीं है। तो कैसा लगा दोस्तों, अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, और आपको मैंने बता दिया है डिस्क्रिप्शन में, और आपको मैं इसकी जानकारी दे दूँगा कि इन चीज़ों को क्या बोलते हैं। मैं तो इसका जो डेली यूज़ में नाम आता है वही बता रहा हूँ। इसका जो भी इस साइड से अंदर वाली साइड से भी देख लीजिए आप, कहीं से भी लॉक इसमें टच नहीं होता है। ये देखिए, ये आप पूरा देख सकते हैं कितनी गैप है इसमें, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इससे, आपको लॉक लगाने में भी इजी से लग जाता है। ओ शिट, मैं फंस गया। चलिए दोस्तों मैं तो निकलता हूँ। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। ये दोनों के जो आगे वाले पोर्शन थे इन दोनों को मैंने, ये जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये वाला मैंने मोड़ दिया है, इसको भी यहाँ से मोड़ दिया, देख लीजिए। इससे क्या होगा कि ये इसमें टाइट बैठ जाएगा और ये लॉक होने में अच्छे से लॉक होने लगेगा। इसको लॉक करना भी बहुत ईजी है दोस्तों, कोई मेहनत का काम नहीं है। ये कट से लॉक हुआ, ये सब देसी जुगाड़ है, तो थोड़ा सा आप समझिएगा। ये कट करके आवाज़ आई मतलब लॉक, अब ये हिल भी नहीं रहा है। ये सब देसी जुगाड़ का कमाल है दोस्तों, देख लीजिए आप। ये आपके सामने मैं इसको हिला रहा हूँ, ये बाहर नहीं आएगा। अब यहाँ से आप फिर इसको ओपन धीरे से करेंगे यहाँ सामने की साइड से, तो ये बाहर आएगा। यहाँ से खींचेंगे तो नहीं आएगा, इसको यहाँ से करना पड़ेगा। और इसको लगाते समय भी आपको देखना है कि इसको यहाँ दबा के इसको यहाँ से फिर पुश करना है। ये कट करके आ जाएगी, ये नीचे वाला जो पार्ट है ये इसमें टच हो जाएगा, जिससे ये ऊपर भी नहीं लेगा और नीचे भी नहीं जाएगा। और इसको खोलने के लिए आपको यहीं से पकड़ना है, ये बाहर, और फिर इसको यहाँ से नहीं दबाना है, इसको यहीं से दबाना है ताकि ये इजीली इसमें लॉक हो जाए। इसको सेट करो, तो आप देखिए ये सेट किया मैंने। हाँ, कैमरा फोकस कर ले भाई। हाँ ये देखिए, ये कट लॉक सेम ऐसे भी ये दोनों वाले दोनों को ऐसे किया दोस्तों मैंने। कैसा लगा मेरे को आप ये बताइए हैक। अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। लोगों ये बहुत गंदा दिखेगा ये, तो देखिए मैंने इसमें मैट लगा दिया है, और अब ये हिडन भी हो चुका है, दिख भी नहीं रहा है, तो आपको पता भी नहीं चलेगा यहाँ कुछ लगाया या नहीं लगाया। तो कैसा लगा आपको ज़रूर बताइएगा, बने रहिए मेरे साथ।